जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी? सारे भाई ठीक ठाक हैं। लो प्यारे भाइयों, माशाल्लाह से शौक करें, प्योर हालत में कसूरी जोड़ा। ठीक है जी, लाल आंखों का, तेज़ लाल आंखों का जोड़ा मैं शौक करवाता हूँ। कसूरी जोड़ा, जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता करे। लोकेशन लाहौर शहर, कार्गो आल पाकिस्तान मेरे भाई हो जाएंगे। नरमादी का शौक कर लें, बड़े मुलायम कबूतर आइए मैं शौक करवाता हूँ जी। मेरे भाई ये आँख का शौक करें, ज़रा फीमेल की आँख का शौक करें। देख रहे हैं कैसे लाल आँख है। और मेरे भाई ये पार देखें, माशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त प्योर हालत में कसूरी मादी है ये। ठीक है जी, ये पार देख लें आप। और ये मेरे भाई दुम देख लें, और ये पंजे हैं, ये देखें जी, प्योर हालत में कसूरी नर। और मेरे भाई ये पार देखें माशाल्लाह से, बगल के साथ पहला पार देख लें। पर की चढ़ाई ज़बरदस्त कबूतर है ये। तो मेरे भाई ये दुम देख लें, ये पंजे अब मैं छोड़ के भाइयों को शौक करवाता हूँ जी। ब्रदर ये शौक कर लें आप, कसूरी जोड़े का। जिस भाई की समझ में है मेरे साथ रब्ता करे। लोकेशन लाहौर शहर, कार्गो आल पाकिस्तान मेरे भाई हो जाएगा। ये देख लें जी आप।